हे गाइस, दिस इज अहमद, बैक टू द न्यू वीडियो। और आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरटेनिंग होने वाली है क्योंकि सर्दी शदीद पड़ रही है। और ये देखें मेरे हाथ में क्या है, ये आज यही प्रैंक है, यही प्रैंक करने के लिए हम जा रहे हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को ऐसे अंगूठे से प्रेस कर दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। यार नजला हुआ है, पता नहीं यार, तू पागल है यार। सॉरी यार, नजला हुआ भाई, थोड़ा सा काम कीता कि पागल है, थोड़ा सा ना, बस वो असल में ना कोरोना, आता है यार। नहीं कोरोना का टेस्ट कराया मैंने, थोड़ा सा मेरा पॉजिटिव आ गया। उधर जाके कर तो आके आगे करना तेरा लाजमी है। फ्लू दिमाग खराब करना चाहिए, आगे बंदे का दिमाग खराब। ओ यार अस्सलामुअलैकुम भाई जी, डॉक्टर है इधर पे? डॉक्टर तो है कि हरकत की बात? नहीं वो निकल गई, बात करने लगा था ना आपके साथ तो चीख निकल गई। फ्लू हुआ बहुत ज्यादा। डॉक्टर दे कोल जाओ, तुसी मेरे कोल की कर रहे हो? चलें डॉक्टर के ले नहीं, ये इसको तो छोड़ो, डॉक्टर के ले जाए। नहीं डॉक्टर को किधर ले दूं? बहुत सख्त तबीयत खराब है। चल झूठ, जाओ ना डॉक्टर पे। ले जाए मुझे मेरा मेरी बात सुनो, इधर आए। मुझे ना कोरोना वायरस हुआ है तो भाई मैं पीछे हो गए लोग। पागल है यार भाई। अगे कोरोना जा रहा है कहीं पे डॉक्टर है? अच्छा यार, इधर आया यार मैं ना इधर से चल जा। भाई को मेरी बात तो सुनो यार। थोड़ा और मसला कोई नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ, मुझे कोरोना शरोना नहीं है। कोरोना का टेस्ट कराया 2 दिन पहले पॉजिटिव आया, अब तक तो नेगेटिव। भाई इस एरिया में कहीं पे डॉक्टर मिलेगा? अच्छा नहीं गया, हैं? किसी और ने पूछ ले, मेरे को क्यों आ रहे हो? तो सारा गंदा करी जा रहे हैं पीछे। नहीं गंदा नहीं हो सर, मैं आपसे बात करने के लिए ऐसे करने लगा था ना तो मेरी ऐसे आगे एकदम गाली करी। अच्छा करके निकल गई मेरी। बात करने लगा था अब ठीक निकल गई, और कोई मसला थोड़ा पीछे हो जा ना, नहीं है। पीछे हो थोड़ा गाल कर। इतना का फासला रखना, इतना का रख लो या इतना का रख लो। मैं यार तमीज नाम दी चीज नजला नहीं हुआ हुआ मैं डॉक्टर तो नजला हुआ मेरे से आगे कर नहीं नजला, जा किधर और जा कट। डॉक्टर किथे है? डॉक्टर पूछ ला किसे होते नहीं, वहां लगी फिर दिन मेरे को ही आके डॉक्टर का पूछना। मार्केट की तरह भाई, मार्केट से किसी और को पूछना मेरे को। मार्केट। अच्छा यार कुछ आगे नहीं भाई तेरे। यार मैं ये पूछ रहा हूँ, 200 रुपए दे और 50 रुपए कट ओवर एक्टिंग के वजह। मैं 3 दिन पहले पीछे। अच्छा मेरी बात तो सुन, मैं 3 दिन पहले कोरोना का टेस्ट कराया था। अच्छा। ठीक है तो मैंने भी कोरोना कराना ही। ले जाना ज्यादा भाई, तुसी आप चले जाओ डॉक्टर। ये आपकी मेरा चाबी। फोन भी तुसी खराब कर दिया। नहीं फोन वो ठीक है, बस थोड़ा हल्के से कोरोना वायरस की हल्की सी शिकायत है, डेल्टा 4 के अलावा ना वो है, और कुछ भी नहीं है। ठीक है, थोड़ा सा मुझे लग रहा है, मैंने टेस्ट कराया था तो अभी तक ठीक नहीं है, मुझे डॉक्टर के ले जाएं। अब आप नजर आए थे तो उधर मैंने कहा कि पीछे हो गए। ओए यार मजाक कर रहे यार, मजाक तो ये आपके पीछे हो। मेरी इतना आवाज तू ना कट के। चल यार जा, चल अच्छा मेरी बात सुनो भाईजान, आपके साथ जो है ना छोटा सा आपके साथ छोटा सा मजाक किया। किस चीज का मजाक है? समझ आई? ये प्रैंक हो रहा है आपके साथ।
ठीक है, प्रैंक देखते हैं हाँ जी आपके साथ, देखते हैं ना प्रैंक, ये प्रैंक हो रहा है, प्रैंक वीडियो आपके साथ शूट कर रहे हैं। वो देखिए वो भाई मजा केड़ा मजाक है अच्छा मेरी मेरा प्रैंक मेरी मेरी बात तो स्टार्ट भाई छोड़ो तो सही है, एक सेकंड यार, वो दे कैमरा लगाया हुआ यार, मजाक कर रहे हैं आपके साथ। वो देखें वो नीचे शावर गिरा हुआ, ठीक है देख लिया, ये शावर से मारा है, थूक शूक कोई नहीं फेंका होगा, छोटी सी आपके साथ वीडियो बना रहे थे। वो देखें उधर हाथ हिला दें अगर आपको बुरा नहीं लगा, नहीं कोई मसला हाथ हिला दें, हाथ हिला दें। अबव द बेल्ट मेरा चैनल है, कौन सा अबव द बेल्ट, अबव द बेल्ट हाँ उसको सब्सक्राइब कर दें, कह दें अबव द बेल्ट चैनल को सब्सक्राइब कर दें अबव द बेल्ट चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मजाक कर रहा हूँ, मेरा यूट्यूब पे चैनल है अबव द चैनल कितने है चैनल मजाक है करूँ नाला मजाक अच्छा नहीं है यार मजाक करते ए लोड़ ही गया ਇੱਥੇ ਮਜ਼ਾਕ ਦੁਬਾਰਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਮੇਰਾ ਭਰਾ मैं लाहौर ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਭਾਜੀ, ਲਾਹੌਰ ਹੀ ਮੈਂ ਮਜ਼ਾਕ ਕੀਤਾ ਨਾ, ਮੇਰੀ ਇੰਨੀਆਂ ਵੀਡੀਓਜ਼ बन गई ने। अबव द बेल्ट को सब्सक्राइब कर दो, सब्सक्राइब कर दिया अबव द बेल्ट को और वीडियो को शेयर कर दें, शेयर भी कर देना भाई, मजा आया आपको? अच्छे प्रैंक बनाते हैं। ਮਜ਼ਾਕ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਹਾਂ ਇੱਧਰ ਨਹੀਂ ਆਣਾ ਦੁਬਾਰਾ अच्छा जी ठीक है भाजी, अब फिलहाल ये है ना वो तो देख के हाथ हिला दें, हाथ हिला दें, कह दें अबव द बेल्ट चैनल है। Above the belt. चैनल को सब्सक्राइब करो।